आइए दोस्तों, आज जानते हैं एरोप्लेन के बारे में। ये जो लाइटें होती हैं दाएं पंख पर और बाएं पंख पर, उनका क्या महत्व होता है। लाइटों का जो महत्व होता है, जो दाहिनी ओर लाइट होती है वो हरे रंग की होती है, पर जो बाएं पंख पर लाइट होती है, ऐसा क्यों? इसका मेन रीज़न क्या होता है? जब कोई विमान आकाश में उड़ता है, जो लाइटें उसकी जलती हैं हरी और लाल, सामने से जो विमान आते हैं, ये जो चालक पायलट होते हैं, उनको समझने में बहुत आसानी होती है जो विमान सामने से आ रहा है वो किस दिशा से आ रहा है और किस दिशा में जा रहा है, जिससे आसमान में बड़ी दुर्घटना होने से बचा जा सके। जानकारी पसंद आई हो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें।